बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू pakdeal.com.pk। दोस्तों, आज की जो वीडियो है आपको बताने जा रहे हैं डीजल इंजन के बारे में। डीजल इंजन बेसिक आपको जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में मुख्तलिफ उसकी चीज़ें बताई हैं और डिफरेंस भी बताया था डीजल और पेट्रोल इंजन में मेन क्या चीज़ें ऐसी होती हैं जो डिफरेंट होती हैं। अगर आप लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं और आपकी गाड़ी खुदा न खास्ता बंद हो जाती है, अमूमन वैसे ये बहुत कम ही मसला दरपेश आता है डीजल गाड़ियों में, क्योंकि डीजल गाड़ियों में इतना मसला नहीं होता जैसे कि पेट्रोल गाड़ियों में पॉइंट का मसला होता है या CDI सिस्टम या करंट का या इस तरह का, क्योंकि पेट्रोल गाड़ियों में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज और काफ़ी चीज़ें होती हैं जो गाड़ी बंद होने के मूजब बनती हैं रास्ते में, तो उसकी चेकिंग भी बहुत मसला बन जाता है। आम बंदे को नहीं पता होता तो लाजमी किसी मैकेनिक के पास जाना पड़ता है या इलेक्ट्रीशियन के पास जाना पड़ता है। और वैसे भी आजकल जो जदीद टेक्नोलॉजी आ चुकी है और ऑटो इंडस्ट्री के हवाले से जितनी भी जदीद गाड़ियाँ पेट्रोल गाड़ी आई हुई हैं वो सारी कंप्यूटराइज और डिजिटल सिस्टम गाड़ियाँ। मैकेनिक का काम तो वैसे भी उसमें बहुत कम हो गया, अब टोटल इलेक्ट्रीशियन का काम उसमें ज़्यादा आ जाता है। लेकिन डीजल गाड़ियों में इतना मसला नहीं होता। तो जैसे कि हम आपको बता रहे थे कि डीजल गाड़ियों में बहुत कम ये मसला दरपेश आता है, गाड़ी बंद होना या इस तरह का मसला। लेकिन उसमें जो हो भी जाता है क्योंकि मशीनरी है, मशीनरी का कोई पता नहीं होता, किसी वक्त चल रही है तो चल रही है और किसी वक्त भी नुकसान दे सकती है और बंद भी हो जाती है। तो अगर दोस्तों आप ट्रैवल कर रहे हैं और खुदा न खास्ता अचानक से आपकी गाड़ी आपने कहीं किसी जगह पे आपने रोकी है और दोबारा स्टार्ट करने लगा और आपकी गाड़ी सलफ ले रही है और तमाम वार्निंग लाइट्स भी डैशबोर्ड में जल रही हैं, सलफ भी ले रही है, उसके बावजूद गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, तो उसका मेन वजह यही होती है कि आपको चेक बोनट खोल के फौरी तौर पे उसको चेक करना चाहिए। उसके कुछ वायर्स रहती हैं, बहुत कम होती हैं इलेक्ट्रिक का, लेकिन वो आपको बताने जा रहे हैं कि क्या वजह है और क्या चीज़ आपको चेक करनी चाहिए। दोस्तों, आपको जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जो उसका डीजल पंप होता है, रोटरी पंप भी कहते हैं, रूटर पंप भी कहते हैं और आम डीजल पंप भी उसको कहा जाता है, उसके बैक साइड पे जो एक स्विच लगा होता है, मेन स्विच वही होता है, उसको करंट सप्लाई हो रही होती है वहाँ से, बैटरी से वायर आ रही हो तो उसमें वो चेक कर लिया करें। बाज़ औक़ात तार वो वायर टूट भी जाती है और बाज़ औक़ात उसमें लूजिंग हो जाती है जिसकी वजह से करंट पूरा उसको मौसूल नहीं होता और वो पंप को स्टार्ट करने में मदद नहीं देती गाड़ी। तो वो चेक कर लें। चेक करने का तरीका पहली वीडियो में भी आपको बताया था, फिर आपको दोबारा बताएंगे कि उसकी वायर जो स्विच को आप देखेंगे, मुख्तलिफ डीजल गाड़ियों में मुख्तलिफ पंपों के साथ जो है ना, पंप एक जैसा ही होता है तकरीबन गाड़ियों में, डीजल गाड़ियों में, लेकिन उसमें स्विच की जगह चेंज हो जाती है, कहीं नीचे कहीं ऊपर किसी साइड पे होती है। तो उसको आपने चेक करना है, जो वायर आ रही है वहीं से वो टूटी हुई तो नहीं है, अगर टूटी हुई है तो आपने उसको सही करनी है। और सही करने का तरीका, बाज़ औक़ात ग्रिप जो है उसकी उतर जाती है और उसकी वजह से भी गाड़ी को स्टार्ट नहीं होती, तो आप उसको चेक कर लें। अगर वो ठीक है तो वेल एंड गुड, वो स्टार्ट ऑटोमेटिक गाड़ी हो जाएगी। अगर वो ठीक नहीं है, उसमें ये होगा कि आप एक बड़ी सी वायर लें, डायरेक्ट बैटरी के पॉजिटिव साइड पे पहले ना लगे, पॉजिटिव साइड पे लगाने होते हैं। वो वायर आप उसी मेल फीमेल ग्रिप को उतार के उसके साथ डायरेक्ट अटैच करेंगे, उस वायर के साथ जो प्लग को जा रही है, उस स्विच को उसके साथ अटैच करके फिर पॉजिटिव पे आप तार लगाएंगे वहाँ से और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और गाड़ी आपकी स्टार्ट हो जाएगी। दूसरी चीज़ ये होती है कि अगर गाड़ी स्टार्ट हो गई है, और दूसरी चीज़ एक और भी है उसमें, अगर आपकी गाड़ी चलते हुए झटके मारने लग गई है या किसी वजह से आपने डीजल डलवाया, डीजल डलवाने के बाद गाड़ी उससे पहले सही जा रही होती है और डीजल डलवाने के बाद गाड़ी आपके झटके लगाने लग गई है या कोई मसला बन गया इस तरह का, मिसिंग करने लग गई है और या बंद हो रही है, फिर आपने दोबारा स्टार्ट किया, स्टार्ट हो रही है और बंद हो रही है, इस सूरत में आपको चेक करना चाहिए डीजल फिल्टर। बाज़ औक़ात किसी पंप पे जो आम रूटीन में जो मेन ब्रांडेड पंप नहीं है, आम छोटे छोटे पंप बनाए होते हैं, उनमें डीजल सही नहीं होता उनके पास, तो वो डीजल ख़राब होने की वजह से डीजल फिल्टर में डीजल सही नहीं होता और आगे सप्लाई पूरी नहीं जाती या पानी मिक्स हो जाता है उसमें या कोई इस तरह की कोई चीज़ होती है जिसकी वजह से आपकी गाड़ी मिसिंग भी कर सकती है, गाड़ी का इंजन वाइब्रेट भी करेगा, बंद भी हो सकती है आपकी गाड़ी। तो फौरी तौर पे उसको, अगर आप रास्ते में हैं तो उस डीजल फिल्टर को खोल के उसको साफ़ कर लें। अगर किसी मेन सिटी में हैं तो उसको रिप्लेस कर लें तो वो तो सबसे बेहतर है। रिप्लेस करने के बाद इंशाल्लाह आपका जो लिफ्टी पंप होता है, लिफ्टी पंप को आप थोड़ा सा पुश करेंगे, पुश करने के बाद आप देखेंगे उसमें डीजल पूरा हो गया, होने के बाद आप गाड़ी को सलफ लगाएंगे और इंशाल्लाह आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, पाक डील ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा,
क्योंकि इस तरह की नई से नई अपडेट्स और वीडियो आपको देखने को मिलती रहेंगे। अपने दोस्त अमजद मलिक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।